ये लेनोवो का K65 नोट है। हाँ सही। अरे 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 बता कि स्क्रीन दिखाती अपने दिखा ला। दोस्तों मैं इसमें बताऊंगा कि कैमरा का जो है स्नैप साउंड कैसे ऑफ करते हैं। पहले क्या होता था, जब ये नया फ़ोन था तब इसमें क्या बात है? कैमरा का साउंड ऑफ करने का कोई ऑप्शन नहीं था, लेकिन अब इसका लेटेस्ट अपडेट आने के बाद इसमें उसको ऐड कर दिया गया है। सबसे पहले हम कैमरा ऐप खोलेंगे, उसके बाद सेटिंग्स में जाएंगे। ये यहाँ पे ऊपर दिख रहा है आपको सेटिंग्स का ऑप्शन। सॉरी मैंने फ्रंट कैमरा खोल रखा है। मैं रियर कैमरे में जा रहा हूँ। इसके बाद ये जो सेटिंग्स का आइकन दिख रहा है कोने पे, ये इस पे आप क्लिक करना। क्लिक हो रही। इसके बाद आपको ये दिखेगा, ये इतने ऑप्शन आएंगे। इसके बाद ये जो 3 डॉट बना हुआ है इस पे क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पर आ रहा है स्नैप साउंड, इसको ऑफ कर देंगे। सो जब भी आप फोटो क्लिक करेंगे तो इसमें आवाज़ नहीं आएगी, आपकी फ़ोटो पिक्चर क्लिक हो जाएगी।